पुटिंग द वैल्यू ऑफ पाई, है ना, ये क्वेश्चन नंबर वन था यहाँ पर देखो, जिस बात क्वेश्चन वन यस्टरडे आल्सो वी डिस्कस, बट अभी उसको मैंने ठीक से थोड़ा लिख दिया है एंड यू सी इट, ठीक है। डिस्टेंस टू एंड हाफ सर्कल थे, है ना, ओके, टू एंड हाफ साइकिल थे, तो 2.5 से मल्टीप्लाई किया एंड सर्कमफेरेंस इज 2 पाई आर। तो जस्ट म्यूट इट नाउ, म्यूट इट एंड लिसन, ठीक है। व्हेन आई आस्क यू द क्वेश्चन, उपेंद्र जस्ट म्यूट इट, हाँ, व्हेन आई आस्क यू द क्वेश्चन देन यू अनम्यूट एंड कीप लिसनिंग आल्सो, आई विल कॉल योर नेम एंड देन यू हैव टू रिप्लाई, ओके। तो दिस 2.5 साइकिल था, तो एक साइकिल में 2 पाई आर, है ना, टोटल 5 पाई, पाई की वैल्यू भी पुट कर सकते हैं, इट कम दिस मच एंड डिस्प्लेसमेंट विल बी 2 मीटर। यहाँ से चले थे 2.5 साइकिल था सर, 2 साइकिल एंड देन दिस मच, है ना, तो डिस्प्लेसमेंट विल बी ओनली 2 मीटर, डिस्टेंस इज मच मोर देन दैट, है ना। सिमिलरली दिस 3/4 ऑफ द साइकिल ऐसा, तो डिस्टेंस विल बी 3/4 ऑफ 2 पाई आर, तो दिस इज इनफैक्ट 3/2 पाई आर and displacement will be under root of r square plus r square, this will be displacement r root 2, okay, this was also discussed yesterday. Now these questions, dekho, an object has the object has moved through a distance, can it have the zero displacement? If yes, support your answer with the example. Answer is yes if it comes back to its initial point. Circular motion mein body comes back to initial point, or even non-circular motion, you go anywhere and come back to your home. When you go to your school and then come back to your home, and this you have the zero displacement at the end of your journey. ठीक है, initial point पे वापस आ जाते हैं, ठीक है। Similarly, this question again, let me repeat this. ये question था, farmer moves along the boundary of square field of side 10 meter in 40 seconds. What will be the magnitude of displacement of the former at the end of 2 minutes and 20 seconds? So total time dekho, 2 minutes 20 seconds, it comes to be 140 seconds. Number of loop nikal dekhte hain, divide kar denge 40 se, na? So number of loop 7.7/2 aayega, 3.5. So 3.5 mein dekho kahan par hoga wo? One loop aisa ek, three loop mein wapas apni jagah aa gaya. 0.5 means half of the loop, like this is this much only. So displacement will be this. रूट ऑफ ने क्या क्या पूछा है, व्हाट इज आस्क, एक मिनट, व्हाट विल बी द मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट ऑफ द फॉर्मर एट द एंड ऑफ 2 मिनट्स, कितना आया था इसका आंसर, हम लोगों ने कंप्लीट किया नहीं इसको, मैंने 10 रूट, हां 10 रूट, देखो दिस 10 स्क्वायर प्लस 10 स्क्वायर, हां पाइथागोरस थ्योरम से निकाल सकते हैं, रूट ऑफ 10 स्क्वायर प्लस 10 स्क्वायर, जस्ट लेट मी राइट हियर समवेयर, दिस साइड आई एम राइटिंग, जस्ट लेट मी राइट हियर, so displacement will be root of 10 square plus 10 square, pythagoras theorem, triangle banna hai ye, to hypotenuse kitna hoga, this 10 square plus 10 common le liya, root 2, in fact it is 100 plus 100 200, 200 ko 100 into 2 likh sakte hain aur 10 bahar aa jayega, 10 root 2 meters, theek hai, so this was the question which we have been discussing since last 2 meetings, okay. Now next one is a, which of the following is true for displacement, it cannot be zero, no it is, which of the following is true for displacement, it cannot be zero, no it is not true, it is false, right? Then its magnitude is greater than distance traveled, no it is also not true, both are false, right? Both are false, none of them is true, right? Chalo, this question jo hai isko maine pure pi ki value put karke fir se solve kiya, dekho athlete come again, understand those who could not get in the previous class, athlete completes one round of the circular track, please mute it, Swami, who is that, mute it Swami, am I right, ha, okay, athlete completes one round of circular track of diameter 200 meter in 40 seconds, okay, what will be the distance covered and displacement in at the end of 2 minutes and 20 seconds, so again total time find out, we found out 140 second aaya, number of rounds nikal liye 40 se divide karke, similar situation aa rahi hai upar jaise question tha, 3.5 rounds, 3 full rounds and 1 half round, hai na,
तो लाइक दिस, तो डिस्टेंस कितना है, 3.5 इनटू सरकमफेरेंस दैट इज 2 पाई आर एंड दिस कम्स 7 पाई आर. व्हेन वी पुट द वैल्यू ऑफ पाई 22/7 मल्टीप्लाइड बाय 100, तो 7 गोस एंड 2200 मीटर्स एंड डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू डायमीटर दैट इज 200 मीटर्स, है ना. तो दिस यू कैन नोट डाउन कैलकुलेशन एंड previous question also you just note down. I am giving you the chance to note down the things. If you have not written so far, just note down one by one quickly. Okay, when you have noted this page, then I will give you access to the next question. So I have written the answer here. Okay, just hold on. This is the answer of question number 1. Here is the question number 2. ये 2 का ही answer left side में लिखा है. There was no space that side. ये third का answer हमने उसके सामने लिख दिया. Got it? Be quick. थोड़ा सा इसको, हाँ. Now you can see complete. All right, moving on to the next one. This is the question. You can put the value. यहाँ पे अगर हम पाई की वैल्यू 3.14 पुट करते हैं ना, if we put the value of 3.14 पाई की वैल्यू यहाँ पे, then 2200 नहीं आता, फिर it comes 2198 आता है. If you put 22/7, then exactly it comes to 2200 meters. ठीक है, note down this. This question is also over. Diameter is given 200. We will make it half. That will be the radius. Here, यहाँ पे मैंने लिखा था radius 100. Any explanation needed in this question? No, sir. Okay. Written? यहाँ पे देखो टोटल टाइम, यहाँ पे जस्ट लेट मी एक्सप्लेन, मतलब टोटल टाइम इज दिस मच 140, और वन राउंड टोटल टाइम को अगर हम वन राउंड के टाइम से डिवाइड करते हैं, वन राउंड का टाइम कितना है 40, टोटल टाइम इज 140 डिवाइड बाय 40, है ना, तो दैट कम 3.5. या फिर हमने कल जैसे किया था 120 में 3 राउंड कंप्लीट हो गए, 20 सेकंड बचा है, इसमें 3 राउंड कंप्लीट हो जाएंगे, 20 सेकंड्स इज बच, दैट इज हाफ ऑफ द टोटल टाइम ऑफ वन लूप. ठीक है, दिस इज अप टू यू, यू कैन डू इट एनीवे. चलो नेक्स्ट मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट उस पर. दिस वाज ऑल डन, एक्सप्लेन ऑलरेडी, नोट्स यू आर मेकिंग प्रॉपर नोट्स, यू शुड हैव द प्रॉपर नोट्स. व्हाट अबाउट हाउ मेनी ऑफ यू कुड डू दिस क्वेश्चन? Nobody send it to me. This ये question solve करके किसी ने भेजा मुझे? Nobody है ना? Yes. What is the answer now? No. You have done it. What is the answer? जिन्होंने complete किया? Sir, question number 1 का answer 2d upon d. No. Unknown should all be get cancelled. जो तुमने D assume किया, वो भी cancel हो जाना चाहिए, time भी नहीं बचना चाहिए, ठीक है? V one, V two, हाँ कितना आया? Sir, 2 × V1 × V2 / V1+. हाँ good, Siddhant, your answer is right, Siddhant Daga, है ना? Okay, yes, right answer, anybody else?
ओके देखते चलो सॉल्व करूं मैं. डू यू वांट आर यू वांट टू ट्राई वंस मोर दिस क्वेश्चन? एनीबडी वांट सम मोर टाइम और शैल आई सॉल्व इट नाउ? ओके डिस्टेंस एक्स ले लो ए टू बी. तो एज वी नो v is equal to x by t और t is equal to x by v. तो a to b के लिए from a to b time taken will be x upon v1. a to b time taken will be x upon v1. ठीक है. And from b to a वापस back time t2 will be again distance is same distance upon speed that is v2. Now do you remember this formula? Speed is equal to yahan pe dekho ye, just let me highlight this. Speed is equal to distance upon time. So therefore time ko hum left side mila hai, speed ko denominator mein bheja. Therefore time is equal to speed by time is equal to distance upon speed. So a to b time taken is t1 that will be x upon v1. And from B to A, back to A, T to time taken will be distance again same because it is coming back to A through the same path, same distance. So time T2 will be V2. Now you tell me how much is the total time? Total displacement, total distance will be how much? X while going, X while coming back, 2X. X plus X, 2X. For total time. Total time will be T1 plus T2. So T1 is X by V1 plus T2 is X by V2. यहाँ पे X common लेके we can bracket में V1 by V2. और थोड़ा सा common LCM ले लो X. X अपनी जगह है LCM ले लो. नीचे V1 by V2. और एलसीएम में क्या आएगा? ऊपर आएगा v1 plus v2. ठीक है, दिस इज ओके. नाउ वी हैव गॉट द टोटल डिस्टेंस अपॉन टोटल टाइम. सो लेट मी सर्च द स्पेस. यहाँ पे लिखते हैं ऊपर. नाउ कमिंग बैक टू हियर, यहाँ पे देखो जस्ट आई एम राइटिंग हियर. तो देयरफॉर एवरेज स्पीड इज इक्वल टू टोटल डिस्टेंस दैट इज 2x अपॉन टोटल टाइम is equal to x is x common है और यहाँ पर ऊपर v1 plus v2 है और divide by v1 plus v2. If x will get cancelled and sorry नीचे v1. Okay just hold on. Let me put it properly. We have the space crunch. ठीक है, तो यहाँ पर आ जाते हैं. देखो यहाँ तक ठीक है, तुम लोगों को यहाँ तक समझ में आ गया? लेट मी एक्सप्लेन यू हियर. टोटल टाइम इज एडेड अप टी वन प्लस टी टू. टी वन की वैल्यू पुट कर दी, टी टू की वैल्यू पुट कर दी, एक्स कॉमन ले लिया, एलसीएम भी लिया, नीचे वी डॉट वी टू आ जाएगा, वी वन डॉट वी टू और ऊपर वी वन प्लस वी टू. Now we have the total time and total displacement. Total displacement देखते कितने? 2x. Sorry. Hold on. Total displacement, total distance in fact, not displacement. Displacement तो zero है. Total distance is 2x and total time is this. दोनों को divide कर दो. नहीं नहीं यहाँ पे देखो मैं divide कर रहा हूँ. See here. So therefore, average speed is equal to total distance upon total time, which is x v1 plus v2 upon v1 into v2. Note down, just I am finishing it, then you note down. So ye 2 upar hai, it is hai v1 into v2 aa jayega lcm wala ye part aur niche v1 plus v2. So that's what is the answer. So one of you have done it correctly. Siddhant has done correctly. ठीक है, तो यू कैन जस्ट नोट डाउन क्विकली. तो दिस वाज न्यू क्वेश्चन फॉर यू. इट्स नॉट देयर इन योर बुक. ठीक है, बट यू कैन जस्ट बेसिक्स, यू कैन अप्लाई द बेसिक्स एंड गेट द
right answer. So you don't have to do it V1 plus V2 by 2. That was the wrong answer. We don't have to take out the arithmetic mean. हमें क्या करना है, basics पे जाना है. हमें क्या उसका total distance निकालना है, total time निकालना है, divide कर देना, that's all. Let it be any question. Basic concept जो है वो strong रखेंगे, उसी को use करेंगे. Will not deviate from that. Just make the note. If anybody has any doubt, can unmute and ask. किसी को doubt है, unmute कर लो और पूछ लो. Note down, then we'll move on to the next question. ओके चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं. हाउ मेनी ऑफ यू कुड कंप्लीट दिस क्वेश्चन. इफ डिस्टेंस बिटवीन योर होम एंड स्कूल इज 10 किलोमीटर, यू टेक हाफ एन आवर टू रीच टू योर स्कूल एंड अटेंड द क्लास फॉर 4 आवर्स, क्लासेस फॉर 4 आवर्स, देन कम बैक टू योर होम इन हाफ एन आवर अगेन, फाइंड आउट द एवरेज स्पीड. बोलो सर. 1.1 मीटर पर सेकंड. 1.1 किलो, अच्छा मीटर, किलोमीटर पर आवर बता दो, बाद में कन्वर्ट कर लेंगे इसको. टोटल डिस्टेंस कितना लिया सर? 20 किलोमीटर. ओके, और टोटल टाइम 5 आवर्स सर. 5 आवर्स. हाँ टोटल टाइम लेना है. यस टोटल टाइम लेना है, ये नहीं कि भाई हमने If I was sitting there in the school, then that time will not be counted. No, that every time will be, total time will be counted. Right? So half an hour is in going, half an hour in coming back, and 4 hours there. So total time will be 1 plus 4, 5 hours. So that is the point I wanted to highlight in this question. Otherwise, nothing else. No problem. It was a simple question, but time of staying there in the school is to be also considered. So देखो फिर से वही basic पे जाएंगे. We'll solve the total distance. Five plus five. That's 10 किलोमीटर. Sorry, 10 था ना, तो 20 हो जाएगा. Okay. Sorry. Just correction है. I thought it was 5. 10 plus 10. 20 kilometer. Total time now. Half an hour, 0.5 hour, plus 4 hour, plus 0.5 hour. So that's half an hour means 0.5 hour. Half means 1 by 2, that is 0.5. That's 5. Right. That's all now. That average speed is total time upon total distance upon total time, 20 upon 5, that's 4 kilometer per hour. You can change. If suppose options are given, something competitive examination, meter per second mein diya hai, so you convert it. Hai na? 5 by into 5 by 18 se kar sakte, but not required. Not here, not required. Theek hai? इसमें कोई डाउट है तो यू जस्ट आस्क. कैलकुलेशन देख लो एक बार. 4 किलोमीटर पर आवर. नो डाउन. दीज आर द क्वेश्चंस विच विल जस्ट डेवलप योर दैट कॉन्सेप्ट एंड ऑल पॉइंट्स विच जनरली आर मिसिंग. दैट पॉइंट आई एम टेलिंग यू एंड दे विल बी यूजफुल फॉर एनी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन ऑल्सो. I will be giving you the training for your
ninth standard also and competitive examinations together from that topics only. Will not deviate much, whatever the topics are there in your course books, that much only, but we'll be doing different varieties of questions which will be helpful for your competitive examination also and your that school point of views. Okay. Next one is easy. This already we have given, most of you have done it correctly, and that converting from what is called kilometer per hour to meter per second. In every, we will keep on multiplying by 5 by 18. Iska 5 aayega, iska 15. Ye calculation part you can do it easily. Ye 20 aayega, ye match kar lo, those who are done. Ab tum logon ne jo answer nikale hain, sahi hai, match kiya. First ka 15, then nahi 5, 15, 20, 30 and 40. So these are the answers. If you have done it, you can just match it. Calculation part hai. Sabhi mein 5 into 5 by 18 kar denge, there is no problem. It will be converted into meter per second. Why I have given you? Because these are the values given in most of the time. You will be given like this kilometer. So you should be knowing that this kilometer is kilometer per hour is how many meter per second. Then, okay? This was the question. Then many of you have done it. Let me finally do it. 5 milli means kya hai? Milli upper table mein hum dekhenge. First m stand for milli, that is 10^-3. So 5 × 10^-3 three times aayega. If you are confident, you can directly write. We don't have to write three times, but just mistake should not be there. So SI unit mein, it is 5 × 10^-9 meter cube. That is the this point already I have explained you many times. If anybody has doubt, just unmute and ask me. So far any problem, you note down also and ask me doubt, those who have any difficulty in this. All right. No difficulty? No, sir. Chalo. Ye question karna hai already done. This is also explained to you. Ye bhi dekho question already sufficient hint was given again. Yes. Ye A se B tak, just let me complete it quickly. I don't think anybody has doubt. Distance kitna ho gaya isme? 3 + 4. पहले 3 किलोमीटर गई, 4 मीटर गई, फिर 4 मीटर, 7 मीटर. टाइम 5 सेकंड. हाँ, पहले कितने टाइम लगा? 2, फिर 3, 2 + 3 5 सेकंड. एंड बस उसके बाद हमें डिवाइड कर देना, दैट्स ऑल. 7/5. तो हाँ, 7/5 यू कैन राइट. एवरेज स्पीड इज इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम, दैट 7/5. ठीक है, तो 1 पॉइंट कितना आएगा? 4 मीटर पर सेकंड. आर यू कैन जस्ट लीव लाइक दैट. ओके, तो दिस वाज नो इश्यू. इसमें सबका सही हो गया होगा. नाउ डिस्प्लेसमेंट के लिए थोड़ा सा ध्यान रखना है. ये डिस्प्लेसमेंट होता है, ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस इज कॉल्ड डिस्प्लेसमेंट. दैट विल बी रूट ऑफ 3² + 4² हाँ, 5 आ जाएगा पाइथागोरस थ्योरम से. रूट ऑफ 3² + 4² that's 25. Root ke andar, then it will come out, that's 5. Time is remaining same. 2 + 3, that's 5 seconds. That's 5 seconds as same. Okay. So therefore, average velocity is equal to displacement upon time. 1 meter per second. 5/5, that's 1 meter per second. Very correct. Now based on this, if you see these values clearly, so you can reply the next question. जो नीचे लिखा है ना, इसमें देखो, अगर तुम दोनों के आंसर देख लो तो तुम्हें नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा ये वाला. Find the correct options
correct option for the given situation. क्या सिचुएशन है? रेशियो ऑफ एवरेज स्पीड ये डिवाइड बाय द एवरेज वेलोसिटी, एवरेज वेलोसिटी के मॉड से, बिकॉज वेलोसिटी हैज देयर डायरेक्शन, डायरेक्शन होती ना, इसलिए फिर उसको मॉड में लिखते, दोज हैविंग द डायरेक्शन आर रिटन इन मॉड. ठीक है, तो जो एवरेज स्पीड है उसका जो रेशियो है एवरेज वेलोसिटी के साथ कितना होगा, बोलो. हाउ मेनी ऑफ यू थिंक कि ये पहला ऑप्शन सही है? एनीबॉडी सपोर्ट? एनीबॉडी वांट टू से यस? फर्स्ट वन, देन नेक्स्ट वन. बी किसको लगता है सही है? एनीबॉडी वांट टू सपोर्ट दिस? बी? नो? सी? नो? डी. थर्डी. डी इज राइट. डी, यू फील डी इज राइट? आर ई? यस सर. डी का दिस डी इज ओके. डी इज डी ऑप्शन क्या बोल रहे? ग्रेटर देन आर इक्वल टू. ओके, दिस इज राइट आंसर. बिकॉज एवरेज स्पीड, देखो ऊपर क्वेश्चन देख लो, है ना, ये एवरेज स्पीड कितनी आई ऊपर वाले में 1.4, एवरेज वेलोसिटी कितनी है 1, तो दिस रेशियो इज ग्रेटर देन 1, डिवाइड कर दो दोनों, 1.4 डिवाइड बाय 1, 1.4 ग्रेटर हो गया, है ना, तो ग्रेटर वाला जो भी ऑप्शन होंगे उसमें से एक हो सकता है, तो ग्रेटर वाला ये है और ये है. बट अगर डायरेक्शन चेंज नहीं होती, वो पीछे हमने कोई क्वेश्चन सॉल्व किया है जिसमें दोनों सेम आए, आगे होगा जब तो आगे है, तो दोनों सेम आए. हाँ, इफ इट बॉडी डजंट चेंज इट्स डायरेक्शन, अगर ऑब्जेक्ट जो है या पार्टिकल जो है वो स्ट्रेट लाइन में जा रहा है तब दोनों सेम आते, तो इसीलिए इक्वल टू भी होगा, इक्वल टू भी आना चाहिए. ये जो नीचे साइन दिखता है ना तुम लोगों को, ये ग्रेटर देन है और नीचे के साथ जो है ये वाला, दिस इज कॉल्ड इक्वल टू, है ना. मैथ्स में ये तुम लोगों को टर्म्स आएंगे आगे चल के, अगर अभी नहीं आते हैं तो ग्रेटर देन आर इक्वल टू, है ना, ये जो सेकंड लाइन दिख रही है दिस इज इक्वल टू, दैट्स हाउ इट इज रिटन. इट विल बी टॉट टू यू इन मैथ्स, इफ नॉट येट ओवर इट विल बी टॉट टू यू. नेक्स्ट वन इज डिस्टिंग्विश बिटवीन स्पीड एंड वेलोसिटी. ये मैंने कल तुम्हें बताया था, नो डायरेक्शन स्पीड में, सॉरी स्पीड में डायरेक्शन नहीं होती है ना, और ऑलवेज पॉजिटिव होती है, इसमें डायरेक्शन होती है, इट कैन बी पॉजिटिव नेगेटिव और जीरो आल्सो, लाइक दिस एटलीस्ट टू थ्री डिफरेंसेस यू कैन जस्ट दिस. इसको डेफिनेशन भी दे सकते हैं ना, डेफिनेशन भी लिख सकते हैं. तीसरा डिफरेंस क्या लिख सकते हैं? इट इज द डिस्टेंस अपॉन टाइम. इसका तीसरा डिफरेंस क्या लिखते हैं? इट इज इंस्टेंटेनियस वैल्यू, है ना. हाँ, बट ये इंस्टेंटेनियस वैल्यू है, इनमें थोड़ा सा हमें केयरफुल रहना पड़ेगा. तो ये वाला जो मैं थर्ड पॉइंट लिख रहा हूँ ना, एक्चुअल में वो जो है एवरेज स्पीड एंड एवरेज वेलोसिटी का होता है. यहाँ पे स्पीड एंड वेलोसिटी पूछा है, तो जो कि इंस्टेंटेनियस वैल्यूज होती है, बट ये दोनों पॉइंट सबके लिए वैलिड होते हैं, एवरेज के लिए वैलिड होते हैं और उसके लिए भी वैलिड होते हैं, इंस्टेंटेनियस वैल्यूज के लिए भी वैलिड होते हैं. नीचे उन्होंने फिर से देखा, नीचे जो पॉइंट दिया था, okay, these are two and search for some more points and write it and cross check with me. ठीक है, अभी मैं उतना उसमें ज्यादा नहीं जाना चाहता हूँ. Under what condition, next question, is the magnitude of average velocity and average velocity of object and is equal to average speed. तो कल डिस्कस हुआ था ये, when body moves in the straight line motion, है ना, ये question two का answer है. Straight line motion में, sorry, in straight line motion both will be equal. Let's see now question number third. ये भी कल डिस्कस हो गया था वैसे. Odometer of an automobile gives you the distance covered. Third, fourth में, what does the path of an object look like when it is moving in the uniform motion, straight line motion? Fourth का आंसर यहाँ लिख दिया मैंने. Fifth homework में था, तो fifth का जो है तुम लोग, hope you have done it correctly. Let me solve it now. Let me read it. During an experiment, a signal from spaceship reached to the ground station in 5 minutes. तो ये वैल्यू नोट कर लेंगे, टाइम 5 minutes है, given that t is equal to 5 minutes. ठीक है, that's equal to 5 × 60, 30 seconds, नहीं 300 seconds. ठीक है, 300 seconds आएगा, टाइम मिल गया हमें, क्योंकि सेकंड में, ये हम ऐसे डायरेक्ट नहीं लिख सकते, कुछ मिनट में लिख रहे हैं, कुछ मीटर पर सेकंड में, ऐसा नहीं, क्योंकि स्पीड अपनी देखो यहाँ पे स्पीड मीटर पर सेकंड में, तो अपने को भी टाइम भी सेकंड में लाना पड़ेगा पहले.
ठीक है. व्हाट इज इट गिवन, लेट मी गो थ्रू फर्दर. द सिग्नल ट्रेवल्स एट द स्पीड ऑफ लाइट विच इज इक्वल टू 3 × 10⁻¹ मीटर पर सेकेंड. तो स्पीड जो है तुम्हारी वी, दैट्स 3 × 10⁸ मीटर पर सेकेंड. एक सेकेंड में वो कितनी दूरी जाती है, 3. दिस इज क्वाइट ए हाई वैल्यू, 3 × 10⁸ मीटर. इट कवर्स, इन फैक्ट इट इज क्वाइट ए हाई वैल्यू, 3. इट इज 30 million, इन फैक्ट है ना, मिलियन में बात करेंगे. मेगा होता है ना, मेगा इज इक्वल टू मिलियन. तो 30 × 10⁶, 30 million मीटर इट कवर्स इन 1 second, क्वाइट ए फास्ट, राइट. इसलिए जो बहुत डिस्टेंट ऑब्जेक्ट्स होते हैं उसको लाइट ईयर में हम एक्सप्लेन, डिस्टेंस इज एक्सप्लेन्ड इन द लाइट ईयर, यू नो लाइट ईयर इज द अदर यूनिट ऑफ डिस्टेंस. तो वो यूनिट्स एंड डायमेंशन का पार्ट है, यू विल कम अक्रॉस दैट. ठीक है, तो ये तुम्हारी हो गई, योर स्पीड इज गिवन. तो नाउ फार्मूला, व्हाट वी हैव टू फाइंड आउट इन फैक्ट है ना, व्हाट इज टू बी डिटरमाइंड, व्हाट इज द डिस्टेंस. डिस्टेंस इज इक्वल टू स्पीड इनटू टाइम. फार्मूला लगी क्या है तुम्हारा, डिस्टेंस इज इक्वल टू यूनिफॉर्म मोशन में जो है इंस्टेंटेनियस वैल्यू एंड एवरेज वैल्यू सब सेम होती है. ओके, कैलकुलेशन करते हैं अभी. 3 × 10⁸ टाइम टेकन इज 300 seconds. It becomes 9 × 10⁸ × 100, so that becomes 10. ठीक है, ये सब मैथमेटिकल पार्ट अगर तुम्हें डिफिकल्टी जाती है तो आई कैन जस्ट राइट इट प्रॉपरली. ये 9 हो जाएगा, ये 10⁸ एज इट इज, और 100 इसको हमने 100 लिख दिया. 100 इज 10⁻², तो 9 × 10⁸ + 2, 10 मीटर पर सेकेंड. ठीक है कि नहीं, इसको हम 300 को यहाँ पर ऐसे 300 को ब्रेक करके, दैट्स नो प्रॉब्लम. चलो ये जस्ट डू इट योरसेल्फ. तो 9 × 10⁻¹ मीटर पर सेकेंड, क्वाइट ए बिग डिस्टेंस है ना, क्वाइट ए लार्ज डिस्टेंस. ओके, एनी डिफिकल्टी यू जस्ट आस्क और नोट डाउन आल्सो. गिवन हमेशा नोएकस करने के लिए पहले गिवन लिख लो, ऐसा यूनिट में कन्वर्ट करो. हाँ सॉरी, डिस्टेंस है ना, सेकंड विल गेट कैंसिल है ना. ओके, थैंक यू वेरी मच, यू आर वेरी अटेंटिव, गुड. यहाँ पर देखो ये, ओके जस्ट यूनिट कैसे, अगर तुम लोग यूनिट में लिखो, अगर यहाँ पे हम, चलो मैं एक बार वैसे भी लिखता हूँ यूनिट के साथ लिखता हूँ, तो देखो कैसे यूनिट कैंसिल हो जाती है. 3 × 10⁸ मीटर पर सेकेंड, और ये 300 सेकेंड है, सेकेंड गेट कैंसिल, मीटर विल बी रिमेनिंग है ना, दैट कम्स 9 × 10⁻¹ मीटर. डिस्टेंस है ना, वेरी करेक्ट, इट वॉज द डिस्टेंस. इट हैज टू बी इन मीटर, इट हैज टू बी इन प्रॉपर सिस्टम ऑफ यूनिट्स. थैंक यू. ठीक है, नो डाउन. तो दिस 3 स्टेप ऑलवेज फॉलो है ना, गिवन जब लिखते हैं तो उसमें कन्वर्ट भी कर लेते हैं है ना, जैसे मिनट था तो इसको हमने सेकंड्स में कन्वर्ट कर लिया, ऐसा यूनिट में कन्वर्ट कर लेंगे. वेलोसिटी को कुछ नहीं किया बिकॉज इट वाज इन मीटर, ऐसा यूनिट मीटर पर सेकंड में थी. फार्मूला भी लिखेंगे, फार्मूले के अलग मार्क्स होते हैं है ना, फार्मूला के सेपरेट मार्क्स होते हैं. इफ यू डोंट राइट फार्मूला डायरेक्ट वैल्यू पुट करेंगे तो योर हाफ मार्क विल बी कट. ओके, दिस क्वेश्चन जस्ट यस्टरडे आल्सो वी डिड डिस्कस, टुडे मैं फाइनली इसको एक बार और एक्सप्लेन कर दूं. शॉर्ट एग्जांपल है, उषा स्विम्स इन 90 मीटर लॉन्ग पूल, यहाँ से जाती है 90 मीटर और देन कम्स बैक है ना लाइक दिस इन 1 मिनट है ना.
वन मिनट टाइम है, तो उसको हमने कन्वर्ट कर लिया सेकंड्स में. डिस्टेंस 90 प्लस 90 180 दिया ही है ना. एवरेज स्पीड इज डिस्टेंस अपॉन टाइम 180 अपॉन 63 मीटर पर सेकंड. एंड एवरेज वेलोसिटी विल बी जीरो बिकॉज शी कम्स बैक टू द इनिशियल पॉइंट. इनिशियल एंड फाइनल पॉइंट सेम है. Zero displacement, average velocity is zero. Okay, no problem in this question. This okay. Now this was also there in homework. How many of you could get the right answer for this? Yes, all. Kya tum logon ne? Isme jo bheja na, some of you what first part is okay, but some of you have done only that BC ke liye tum logon ne average velocity nikali. It is not that BC. AC ke liye pucha tha second part mein. Okay, let us discuss now this. Joseph jogged from the one end A to the other end B of the state 300 meter road. A se B tak gaya 300 meter in 2 minutes. So yahan pe humne note bhi kiya hua 2 minutes and 30 seconds hai na. So that is 150 seconds hai na. 2 minutes means 120 plus 30, so total time is seconds mein convert kar liya humne 150 seconds. To theek hai. Aur पहले ये पार्ट कंप्लीट कर लें फिर ठीक है. वी विल अंडरस्टैंड वंस मोर. एंड देन टर्न्स अराउंड एंड जॉक्स 100 मीटर बैक टू पॉइंट सी. यहां से टर्न किया 100 मीटर बैक टू पॉइंट सी. ठीक है, 100 मीटर दिया. ओके अलर्ट. नाउ व्हाट आर द जोसेफ्स एवरेज स्पीड एंड वेलोसिटी, एवरेज वेलोसिटी इन जॉगिंग फ्रॉम ए टू बी. पहले ए टू बी इतना अप टू हियर. तो ए टू बी के लिए डिस्टेंस दिया है, टाइम दिया दिस मच. तो एवरेज स्पीड विल बी डिस्टेंस अपॉन डिस्टेंस ए बी अपॉन टाइम टी वन. इट्स 300 अपॉन 150, दैट कम्स टू बी 2 मीटर पर सेकंड. 300 डिवाइड बाय 150, 2 मीटर पर सेकंड. एंड एवरेज एवरेज